আধুনিক প্রযুক্তিগত চিকিৎসা সেবা নিয়ে প্রথমবারের মতো চালু হলো আলফা ডায়াগনস্টিক সেন্টার এখানে সিটি স্ক্যান প্যাথোলজি এবং নিউরো ল্যাবের সুবিধা রয়েছে আজ অর্থাৎ রবিবার ইসলামপুর মাঠ ঈদগাঁও রোডের সামনে উদ্বোধন করা হয় আলফা ডায়াগনস্টিক সেন্টার জানা যায় প্রতিষ্ঠানটির আধুনিক স্বাস্থ্য সেবায় থাকছে সিটি স্ক্যান মেশিন থেকে শুরু করে আরও বিশেষ সুবিধা এতদিন সিটি স্ক্যানের জন্য মানুষকে ছুটে যেতে হতো শিলিগুড়ি বেসরকারিভাবে ইসলামপুরে কোনো সিটি স্ক্যান মেশিন ছিল না ইসলামপুরের বুকে এমন একটি সিটি স্ক্যান মেশিনের ব্যবস্থা এবং আলফা ডায়াগনস্টিক সেন্টার উদ্বোধন হওয়ায় এলাকার মানুষ খুশি শিলিগুড়ি কি সিটি স্ক্যান করে বাড়ি ফিরে আসা খুব সমস্যা হতো একদিন সিটি স্ক্যান করেই অন্যদিন রিপোর্ট আনতে যেতে ফলে অনেক বেশি টাকা খরচ হতো আর যেতে হবে না শিলিগুড়ি এবার ইসলামপুর শহরে মেলামাঠ ঈদগাঁও রোডের সামনে সিটি স্ক্যানের বিশেষ সুবিধা নিয়ে এসেছে আলফা ডায়াগনস্টিক সেন্টার এদিন উদ্বোধনী অনুষ্ঠানে অত্র এলাকার বিশিষ্ট ব্যক্তিবর্গ উপস্থিত ছিলেন अल्फा डायग्नोस्टिक हाँ, बहुत बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो मैं नदीम भाई और नवेद भाई की और अल्फा की पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा जो एक सब बड़ी और नई शुरुआत है इस्लामपुर के लिए इस्लामपुर में मैं करीब सात से आठ साल से प्रैक्टिस कर रहा हूँ तो यहाँ के हेल्थ सेक्टर में जो सबसे बड़ा गैप था वो आज पूरा होने वाला है वो है सिटी स्कैन सिटी स्कैन जब कोई पेशेंट का एक्सीडेंट हो जाता है जो बहुत ही कॉमन है हमारे इलाके में तो एक प्राइमरी जो होता है सर की चोट में या हेड इंजरी में जो प्राइमरी जो रिक्वायरमेंट होता है वो सीटी स्कैन होता है सीटी स्कैन हो जाने के बाद उनको ये पता चलता है कि हेड इंजरी या एब्डोमिनल इंजरी या चेस्ट इंजरी का मैनेजमेंट कैसे स्टार्ट होगा जो जो सबसे बड़ी सबसे बड़ा गैप था इस्लामपुर के हेल्थ सेक्टर में जो ये पहली बहुत बड़ी और नई शुरुआत है इस्लामपुर के लिए क्योंकि हमें भी महसूस हो रहा था सात आठ साल से एक सिटी स्कैन की सख्त ज़रूरत है यहाँ पे इस्लामपुर में मिसाल के तौर पर किसी पेशेंट का एक्सीडेंट होता है उसको सर पे चोट लगती है तो उसको फ़ौर सिलीगुड़ी भेजा जाता है सी स्कैन के लिए इससे पेशेंट पे जो कॉस्ट पड़ता है बहुत ज़्यादा हो जाता है वहाँ जाता है फिर वहाँ एडमिट होता है पेशेंट तो हम इससे पेशेंट को स्क्रीन कर सकते हैं एक्सीडेंट के पेशेंट को हेड इंजरी के पेशेंट को अब इंजरी के पेशेंट को अगर यहाँ पे सीटी स्कैन हो जाता है तो हम स्क्रीन कर सकते हैं कि पेशेंट को यहाँ पे इस्लामपुर में ट्रीटमेंट हो सकता है या सिलीगुरी जाना है सबसे बड़ा फ़ायदा ये है सी स्कैन तो ये चीज़ है ये बहुत बड़ा एक एडिशन है हेल्थ सेक्टर में इस्लामपुर के लोगों के लिए और मुझे यकीन है कि नदीम भाई का ये सपना भी था कि यहाँ पे एक ऐसी शुरुआत हो जो जो जिसकी जो ऐसी ज़रूरत है जो इस्लामपुर के लोगों को नहीं मिल पा रही थी ये बहुत बहुत दिन से डिस्कशन भी चल रहा था और बहुत मेहनत के साथ ये आज शुरुआत किया गया है एक सवाल पूछेंगे हॉस्पिटल में भी आया तो मैंने भेजा कई बार लोगों को सी स्कैन के लिए तो वहाँ पर बहुत बार पेशेंट वापस आया सारे सिटीज का नहीं हो पाता वहाँ पे सपोज एमल कॉन्ट्राटी स्कैन नहीं हो पाता वहाँ बहुत सारी चीज़ें नहीं हो पाता है वो चीज़ यहाँ पे एडिशन है ये यह, और ये यह, जो यहाँ की जो मशीन है वो ज्यादा एडवांस है बोले आजकल रहा है कि पोस्ट कोविड सिचुएशन में स्ट्रोक बह, बहुत ज्यादा सहूलियत मिलेगा तो ये तो मैंने कहा ना कि स्ट्रोक के पेशेंट हुआ हेड इंजरी का जो पेशेंट हुआ उसको हम स्क्रीन कर पाएंगे कि पेशेंट को हमको हायर ट्रीटमेंट की जरूरत है कि नहीं सबसे बड़ा एडिशन है ये बहुत बड़ा फायदा होगा लोगों के लिए यहाँ के लोगों के लिए सबसे बेहतरीन इंसान वह है जो दूसरे इंसानों के लिए भलाई का काम करे और यकीन मैं समझता हूँ कि मौजूदा वक्त मेडिकल हेल्थ में इसका बड़ा अच्छा असर पड़ेगा जिन लोगों को दूर दूर जाना पड़ता था उनको नजदीक में बेहतरीन किस्म का डायग्नोसिस से सेंटर मिल जाएगा और डॉक्टर नदीम साहब ने चूँकि गेस्टरों में एक अपना मकाम पैदा किया है और इस इलाके में इससे लोग बड़े प्रभावित हैं मैं समझता हूँ इस इलाके को बहुत फ़ायदा होगा इससे डॉक्टर नदीम साहिब के नवैद साहब क्या विशेष करें उनर बाबा আমার সামনে বসে আছেন ওনার আজকে উনি গর্বিত আর আমরাও গর্বিত ওনার ছেলে ডিএম করে আলিগড় থেকে পিজিআই থেকে পড়াশোনা করে অ্যাপোলোতে ছিল অ্যাপোলো থেকে মেদান্তা মেদান্ত থেকে অ্যাপোলো অ্যাপোলো থেকে আবার নিউটিয়া নিউটিয়া থেকে এখানে এসে নিজের নিজের এলাকাতে একটা সিটি স্ক্যান তারপর ডায়গনোসিস সেন্টার স্টার্ট করেছেন ওনাকে আমি ধন্যবাদ দিচ্ছি আন্তরিক ধন্যবাদ দিচ্ছি কেন আমাদের বিশেষ করে এখান থেকে করণি তারপরে চাকুলিয়া গোয়ালপুখর পুঠিয়া কিশনগঞ্জ তারপরে আর ঠাউরগঞ্জ এগুলো প্যাসেন্ট চলে যেত শিল্লিগুড়িতে শিল্লিগুড়িতে যাওয়ার মানে হলো দুই হাজার টাকা তিন হাজার টাকা ভাড়া রেন্টেড গাড়ি নিয়ে তারপরে এক দুই হাজার টাকা খরচ একটা সিটি স্ক্যান করতে যেত সিটি স্ক্যানের চার্জ হতো ওর থেকে বেশি ওদের খরচা হয়ে যেত যার জন্য আজকে এরা এটা করে এখানকার সমাজের একটা হেল্প করার চেষ্টা করেছে আর সমাজ আগে সব থেকে আগে যেহেতু উনি ইসলামপুর সাবজনের জন্ম হয়েছে ইসলামপুর সাবজনের সেবাটা আগে ওনার পাওনা ছিল আজকে উনি পূরণ করেছেন যার জন্য ওনাকে আমি ধন্যবাদ দিচ্ছি খুব ভালো হয়েছে যে এখানে এখন যে কোনো সময় হসপিটালে একটা সিটি স্ক্যান মেশিন আমরা চালু করেছি লিমিটেশনস আছে এখানে যেহেতু প্রাইভেট সেক্টরে আছে খুব সুবিধা হবে মানুষের